क्लिनिक में बहुत बार पेरेंट्स मुझसे बोलते हैं कि हमारा बच्चा तो हर 2-3 महीने में बीमार पड़ जाता है, उसे बार-बार कोल्ड कफ होता रहता है, उसकी इम्यूनिटी इतनी वीक क्यों है? ओके, तो एक हेल्दी चाइल्ड का साल में 6 से 8 बार बीमार पड़ना बिल्कुल नॉर्मल है, उन्हें इन्फेक्शंस होना बिल्कुल नॉर्मल है और एक स्कूल गोइंग चाइल्ड में तो इससे भी ज़्यादा बार इन्फेक्शंस हो सकती हैं। रीज़न रीज़न बिल्कुल सिंपल है, उनका इम्यून सिस्टम अभी लर्निंग फेज़ में है। तो जब भी बच्चा किसी नए वायरस या बैक्टीरिया के कॉन्टैक्ट में आता है, तो बॉडी उसको पहचानना सीखती है और इसीलिए वो पहले या दूसरे एक्सपोज़र में बीमार पड़ता है, लेकिन धीरे-धीरे उनका इम्यून सिस्टम बेटर और फास्टर फाइट करना सीख लेता है और इन्फेक्शंस की फ्रीक्वेंसी भी ऐसे ही कम हो जाती है। आपको कंसर्न तब होना चाहिए जब एक इन्फेक्शन बहुत ही सीवियर हो या हर इन्फेक्शन 7 से 10 दिन तक लास्ट करे, वो खाना ना खाए या उसका वेट गेन ना हो। वरना 2 से 3 दिन की इन्फेक्शन, फीवर, कोल्ड, कफ अगर बार-बार भी हो रहा है, दैट इज़ एब्सोल्यूटली नॉर्मल। आई होप इट हेल्प्स।